हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आप सभी के लिए लाया हूँ एक ऐसी ऐप जिससे आप कोई भी रिंग ट्यून और वॉलपेपर लगा सकते हैं। तो चलो गाइस, बिना देरी किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस ऐप का नाम है जज। इसमें वॉलपेपर और रिंग ट्यून कुछ भी लगा सकते हैं, जैसे कि मेरे को वॉलपेपर लगाना है। तो ये देखिए, जैसे कि मेरे को ये वॉलपेपर लगाना है, तो इसको मैं डाउनलोड कर लूँगा। डाउनलोड करने के बाद सेट वॉलपेपर, तो ये आप देख सकते हैं वॉलपेपर लग चुका है। और अगर आपको रिंग ट्यून लगानी है तो 3 लाइन पे क्लिक करना। क्लिक करने के बाद रिंग ट्यून्स पे जाना है। रिंग ट्यून्स पे जाने के बाद आपको जो भी ट्यून चाहिए आप ऊपर सर्च कर लेना, तो आपको वो रिंग ट्यून मिल जाएगी। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करना। इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगा।